एक दिन एक पूर्व एशियाई मूल का परिवार एक खूबसूरत जंगल में टहलने गया। माँ, पिताजी और उनका बच्चा ट्रैक्टर पर बहुत खुश थे। रास्ते में उन्हें कई कई प्यारे जानवर मिले। देखो ये बंदर क्या कर रहा है, ये ट्रैक्टर की आवाज निकाल रहा है। सबने मिलकर परिवार की मदद की। जंगल और जानवर हमारे सच्चे दोस्त हैं। ट्रैक्टर धीरे धीरे जंगल के अंदर आगे बढ़ने लगा। ट्रैक्टर धीरे धीरे जंगल के अंदर आगे बढ़ने लगा। जंगल थोड़ा घना हो गया। मम्मी ने बच्चे को पास कर लिया। तभी हाथी ने सूंड उठाकर उन्हें रुकने का इशारा किया।